आप लोगों ने एक चीज़ तो ज़रूर देखी होगी, जब भी किसी को छींक आती है तो लोग गॉड ब्लेस यू कहने लगते हैं। पर क्या आपको पता है इसके पीछे का रीज़न क्या है? अगर नहीं पता तो मैं बताता हूँ। ये कहानी स्टार्ट होती है यूरोप से। यूरोप में एक्चुअली में प्लेग नाम की जब एक बीमारी फैली थी, तो फिर उसके जो सिम्टम्स थे वो थे स्नीजिंग एंड कफिंग। तो फिर जब भी किसी को स्नीज़ आती तो लोग गॉड ब्लेस यू कहते। अब आप सोच रहे होंगे मतलब क्यों बोलते, क्यों अभी भी क्लियर नहीं हुआ। तो फिर इसके पीछे का कारण ये है कि पॉप ग्रिगोरिया फर्स्ट ने ऐसा सजेस्ट करा था लोगों को कि लोग ऐसा कहें कि गॉड ब्लेस यू। उनका मानना ये था अगर हम ऐसा गॉड ब्लेस यू कहेंगे तो फिर मतलब जो उनकी डेथ हो सकती है या फिर कोई भी परिणाम होगा तो फिर मतलब आने वाले परिणाम से वो बच सकें। तो आपको इफेक्ट कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल एंड लाइक दिस वीडियो।